इन दोनों लोगों के पीछे कोरोना वायरस टहलते हुए आ रहा होता है। तभी ये दोनों लोग जान बचाने के लिए जल्दी से इस बॉक्स के अंदर छुप जाते हैं। फिर ये कोरोना वायरस लौटकर वापस चला जाता है। तभी ये पहला वाला लड़का दूसरे वाले लड़के को ढकेलकर कोरोना वायरस के पास भेज देता है। फिर ये कोरोना वायरस इस लड़के के पास आकर बॉम्ब की तरफ फट जाता है। फिर ये कोरोना वायरस इस गटर से निकल रहा होता है और तभी ये लड़का अपनी जान बचाने के लिए कोरोना वायरस में नुकीली चीज मारकर कोरोना वायरस को नष्ट कर देता है। उसके बाद ये कोरोना वायरस टहलते हुए इस लड़के के पीछे आ रहा होता है। अब इस कोरोना वायरस ने लड़के के साथ जो किया वो देखने से पहले अगर आप लोग इंडिया से हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब वही करेगा जो एक सच्चा इंडियन है। दोस्तों लास्ट में ये कोरोना वायरस गाड़ी से कुचलकर नष्ट हो जाता है।